टूटा हुआ दिल, मुस्कुराती आंखें, छोटा कुत्ता टिंकू फटे कपड़े पहनकर स्कूल जाता। बच्चे उसे घेर कर चिल्लाते, देखो गंदे कपड़े वाला कुत्ता। की हंसी कांटों की तरह चुभती। टिंकू के पंजे कांपते। वह आंसू रोकता। घर लौटते वक्त आंखें भरी थीं। माँ ने पूछा, क्या हुआ? टिंकू रोते हुए बताने लगा। माँ ने गले लगाया, बेटा कपड़े कीमत नहीं बताते, हमारा दिल कीमती है। अगले दिन जब बच्चों ने मजाक उड़ाया, टिंकू ने कहा, मेरे कपड़े पुराने हैं लेकिन सपने नए हैं। बच्चा आगे आया, हम दोस्त बन सकते हैं?